हेलो दोस्तों, कैसे हैं? फिर कहाँ था जो? अभी आप लोग को एक चीज़ दिखाता हूँ मैं। ये पेड़ है, ये फूल है। इसको रात में बहुत ज़्यादा खुशबू देता है। और इसके अंदर आइए दिखाते हैं, पास लेके आओ। देखिए कितना खूबसूरत मंजर है। ये चिड़िया जी का घर है हमारे। बताइए, अब देखो इसको। इसमें हमारी चिड़िया रानी बैठ के अपने बच्चन का भरण पोषण करती हैं। ऐसे पेड़ आप भी लगाइए, फूल लगाइए, अच्छा भी लगता है दूर से देखने में। और चिड़िया का भी गर्मी में बहुत ज़्यादा सहारा मिल जाता है दोस्तों।